अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हज़ारा का एक बहुत ही खूबसूरत इलाका है हवेलिया। इस जगह सीजी कोट जगह का नाम है और ये आबशार आपको नज़र आ रही है। तो इस जगह हम घूमने के लिए आए हैं, तो हमने सोचा कि यार आपको थोड़ा इन्फॉर्मेशन दी जाए और वो इन्फॉर्मेशन हम देंगे आपको 125 जो बाइक है 2012 मॉडल, उसका जो साइलेंसर का साउंड टेस्ट है उसके बारे में बिल्कुल ठीक होंगे, ख़रीद के साथ होंगे। और इस उम्मीद के साथ आज का जो हमारा टॉपिक है वो कुछ इस तरह से है कि हम आपको दिखाएंगे कि जो 125 बाइक हैं 2012 मॉडल, उसका साउंड किस तरह का है, क्योंकि इसके साइलेंसर में जो साउंड है वो 2017 और 18 में नहीं है। ये इसका लोहे वाला साइलेंसर है, ठीक है। इसका जो साउंड है वो न्यू जितने भी आ रहे हैं उसकी तरह नहीं है। कुछ इसमें भी इफ़ेक्ट हैं, साइड इफ़ेक्ट कुछ उसमें भी हैं, ठीक है। कुछ इसमें मसले हैं, कुछ साइलेंसर में मसले हैं। तो इसका मसला ये है कि ये जब आप इसको इस तरह हाथ लगाएंगे तो ये गर्म होगा और वो आपको हीट प्रूफ मिलेगा, उसमें ये वाला मसला नहीं होगा। और ये हमारा 125 बाइक था।